Welcome everyone. I hope that I am visible and clearly audible to you. All right. So, how are you all doing? I hope that you all are keeping fine and doing great. And you are able to understand the series of lectures presented by me on behalf of this platform. Believing that we have reached a very far way, and we started with chapter 1, class 6, geography, as the Earth in the solar system, whereby we specifically talked about Earth, my Earth ki position dekhi. Since we are living on this planet, क्योंकि हम इस planet पे रह रहे हैं, so we should know about this planet, right? Okay. Then we moved ahead discussing about our planet in more detail, and slowly and gradually we came to know that major domains on the Earth's surface. So in the previous lecture we covered with the major domains of the Earth, कौन-कौन से major landmasses हैं जो हमें visible होते हैं. Right, then which are the main ocean bodies that we also saw. We talked about why is it possible that Earth is the only planet where life is possible. Why? Because with the last chapter, by studying it, we came to know that there are some life-sustaining elements, or we can say the components which exist, and they are existing only and only on this planet. We do not find those land, water, and air, all three combination together on any other planet, and that is why abhi tak kisi dusre planet par life existence possibilities nahi mili. Okay, though there are a lot of researches done, bahut sari research kari ja raha hai, still the research is in progress, but still all the conditions which are suitable for a human habitation that are not found. Okay. Alright, so today we will be beginning with this new chapter of your classics geography, and in this chapter we will be studying about the major landforms of the Earth. Okay, so lastly, in the previous one we did major domains. So major domains means kaun kaun se aapko Earth surface mein major areas visible hai. Whereby जो वो major major landmass दिखाई देता है, that is your major seven continents, वो हमने उसमें cover करे. In this we will be moving ahead, and in this chapter हम कुछ ऐसे landforms के बारे में discuss करेंगे जो आपको उन landmasses पर visible होंगे. ठीक है, जैसा कि when we were studying about continents, we saw that every continent was having a mountain range. If you remember clearly, अगर आपको बहुत अच्छे से याद हो, so North America के अंदर mountain range थी Rocky Mountains. South America के अंदर भी हमने एक mountain range की बात करी थी, which was Andes Mountains, world's longest mountain range, right? Then in Europe also we talked about one of the mountains, Alps Mountains, right? Africa के अंदर भी हमने mountains discuss करे थे. Then we also talked about the Himalaya Mountains in the Asian continent. Australia में आपकी Great Dividing Range present है. So we talked about, we saw in the previous lecture that in every continent आपकी mountains present है. ठीक है, rivers present. So what are these? These are the landforms which are visible to us on the Earth surface. ठीक है, पर अब आपकी देखें कि landforms जो हैं ये common landforms हैं. आपको ये सारे यू नो लैंड मासेस पर देखने को मिलते हैं. यू विल फाइंड रिवर्स इन एवरी कॉन्टिनेंट, यू विल फाइंड माउंटेन्स इन एवरी कॉन्टिनेंट, आपको प्लेन्स भी मिलेंगे हर कॉन्टिनेंट पे. ठीक है, तो सब जितने भी हमने लैंड मासेस पढ़े, जितने भी हमने कॉन्टिनेंट्स कवर करे प्रीवियस लेक्चर्स में, उन सब में आपको ये फिजिकल फीचर्स देखने को मिलते हैं. बिकॉज ये तो नेचुरल फीचर्स है, नेचर ने बनाए हैं, दीज हैव नॉट बीन क्रिएटेड by human beings. So this is like visible in a common manner everywhere. सब जगह आपको दिखाई दे. Slowly and gradually, जैसे जैसे हम आगे आपके और chapters study करने वाले हैं,
इन द नेक्स्ट चैप्टर यू विल सी वी विल स्टडी अबाउट आवर कंट्री. तो हम उस चैप्टर में स्पेसिफिकली हमारी कंट्री के बारे में पढ़ेंगे. ठीक है, तो अभी जो हम यहाँ पर आपके मेजर लैंडफॉर्म्स ऑफ द अर्थ सरफेस कवर करने वाले हैं, यू हैव टू लिसन इट वेरी केयरफुली, बिकॉज यहाँ पर हम जो लैंडफॉर्म्स की बात करेंगे वही लैंडफॉर्म्स आप आपकी कंट्री में देखेंगे. ठीक है, वी विल बी लुकिंग एट ऑल दीज लैंडफॉर्म्स इन आर कंट्री स्पेसिफिकली. अभी के लिए फॉर नाउ, व्हाट इज इट फॉर नाउ, इन दिस चैप्टर एक जनरलाइज्ड मैनर में आपको बताया गया है अर्थ सरफेस पर कौन कौन से लैंडफॉर्म्स हैं. ठीक है, यहाँ पर सिर्फ हम एक जनरल वे में स्टडी करने वाले हैं कि आपको इस पर्टिकुलर प्लेस पर माउंटेन्स मिलेंगे, यहाँ पर आपको डेजर्ट्स हैं, यहाँ पर आपको प्लेन्स मिलते हैं, देन यू सी कोस्टल एरियाज. ठीक है, बट स्लोली ग्रेजुअली एज वी आर मूविंग अहेड, स्टेप बाय स्टेप हम आपको एक बेस डेवलप कर रहे हैं. एंड देयर ऑफ यू विल सी दैट जब हम आपकी कंट्री पढ़ेंगे, दैट इज इंडिया, जब हम हमारी कंट्री पढ़ेंगे, आर कंट्री इंडिया, एट दैट टाइम यू विल बी एबल टू रिकनेक्ट ऑल दिस. ठीक है, सो दैट इज वाई आई एम सेइंग यू इन बिगिनिंग ओनली कि यू हैव टू लिसन इट वेरी केयरफुली, सो दैट इन द फर्दर चैप्टर दैट यू विल बी स्टडी यू आर एबल टू कनेक्ट इट प्रॉपरली. ओके, सो विदाउट एनी फर्दर डिलेस वी बिगिन विद द चैप्टर दैट इज मेजर लैंडफॉर्म्स ऑफ द अर्थ. यू मस्ट हैव सीन सम ऑफ द लैंडफॉर्म फीचर्स एज शोन इन द फिगर 6.1. सो आइए सबसे पहले हम आपका ये फिगर देखते हैं. यहाँ पर दिस इज योर फिगर 6.1 एंड दिस इज शोइंग यू द लैंडफॉर्म्स. ये इस पूरे पिक्चर में, इस पूरे आपको फिगर के अंदर वो सारे के सारे लैंडफॉर्म्स बता रखे हैं जो कि आपको विजिबल हो रहे हैं अर्थ सरफेस पर. यू कैन सी माउंटेन्स, यू कैन सी माउंटेन रेंजेस, आपको बेसिन्स मिलते हैं, हिल एरियाज मिलेंगे, हिली एरियाज मिलेंगे, हिल्स मिलेंगे. ठीक है, देन यू कैन सी प्लेटोज एज वेल, यू विल सी ट्रिब्यूटरीज, लेक्स, रिवर्स, डिस्ट्रीब्यूटरीज, प्लेन एरियाज, पेनिनसुला, माउथ ऑफ द रिवर, डेल्टा, इस्थमिस, स्ट्रेट, आइलैंड. ठीक है, सो यू विल सी दैट ऑल दीज लैंडफॉर्म्स दैट यू कैन सी इन दिस फिगर, ये इन जनरल वे में हम देखते हैं अर्थ सरफेस पर ये सारे फीचर्स प्रेजेंट होते हैं. ठीक है, देन इन फीचर्स को हम स्लोली एंड ग्रेजुअली एज वी विल बी मूविंग अहेड, वी विल बी लुकिंग दीज फीचर्स इन द स्पेसिफिक कंट्री ऑल्सो. ठीक है, हम स्पेसिफिकली इनको कंट्रीज में भी देखेंगे. तो आप यहाँ देखो, ये पूरी की पूरी क्या है, आपको यहाँ पर दिख रही है माउंटेन रेंजेस है. माउंटेन्स एंड हिल्स में डिफरेंस होता है. बेसिकली हिल्स जो होते हैं वो माउंटेन से थोड़े कम हाइट के होते हैं. ठीक है, दे आर लो इन हाइट. और देन यू कैन सी हियर प्लेटो रीजन. अब प्लेटोज क्या होते हैं, रिवर, यू नो, वाटर डिस्ट्रीब्यूटरीज, वाटर ट्रिब्यूटरीज, डेल्टास, लेक्स. स्लोली एंड स्लोली यू विल अंडरस्टैंड ऑल दीज टर्मिनोलॉजीज. आप धीरे धीरे इन सभी टर्मिनोलॉजीज को समझ जाएंगे. ठीक है, सो फॉर नाउ मैं अभी आपको एकदम से इन सारे टर्म्स की मीनिंग्स नहीं बताऊंगी, बट एज एंड व्हेन वी विल बी कवरिंग द चैप्टर इन दैट प्रोसेस यू विल बी कमिंग टू नो. आप देखो, माउंटेन्स हम कवर करके आए लास्ट प्रीवियस लेक्चर में, हमने माउंटेन्स देखे थे कॉन्टिनेंट्स में. सो आपको पता है माउंटेन्स क्या होते हैं, रेंज क्या होती है. आप देखते हैं जब माउंटेन्स एक पूरे सिक्वेंस में आपको ऐसे दिखाई देंगे, एक लाइन में जब माउंटेन जैसे आपको दिखाई देते हैं तो उसे हम बोलते हैं माउंटेन रेंज. फिर हिल्स क्या होते हैं, सो हिल्स जो है वो बेसिकली थोड़े लो हाइटेड माउंटेन्स. ठीक है, इनकी हाइट थोड़ी कम होती है. ठीक है, देन आप प्लेटो पढ़ेंगे, तो प्लेटो क्या होता है, एक टेबल लैंड की तरह होता है, एक टेबल लाइक फीचर होगा जहां पर इसका सरफेस जो होता है टॉप से वो बिल्कुल फ्लैट होता है. ठीक है, और जो उसकी साइड्स होती है दे आर वेरी वेरी, ओके, सो द साइड्स आर स्टीप एंड इट इज अ फ्लैट लैंड. ठीक है, इट इज अ फ्लैट लैंड, टेबल लैंड स्ट्रक्चर होता है. आगे हम स्पेसिफिकली प्लेटोस के बारे में स्टडी करेंगे, तब आपको और क्लियर होगा. देन यू कैन सी ओवर हियर लेक्स. तो लेक्स क्या होते हैं, देखो इसके लेक के चारों तरफ आपको लैंड दिखाई दे रहा है. ठीक है, सो यू कैन सी लैंड मास ऑन ऑल द फोर साइड्स. ठीक है, सो लेक क्या होगा, वेन यू सी अ वाटर बॉडी विच इज सराउंडेड बाय लैंड ऑन ऑल साइड्स एंड इन बिटवीन यू सी दैट देयर इज अ डिप्रेशन. डिप्रेशन एक डिप्रेशन है, वहां पर वाटर फिल्ड है, सो दैट इज लेक. ऐसे लेक्स की फॉर्मेशन होती है.
ठीक है, ऑल्सो हम आपके एक टर्म स्ट्रे और इस्थमिस ये ऑलरेडी हम डिस्कस करके आए हैं. इफ यू रिमेम्बर इट, हमने लास्ट प्रीवियस लेक्चर में इस्थमिस एंड स्ट्रे के बीच में डिफरेंस स्टडी करा था. इस्थमिस क्या होता है और स्ट्रे क्या होता है. ठीक है, इस्थमिस वॉज इट वॉज द नैरो स्ट्रिप ऑफ लैंड विच वॉज कनेक्टिंग द टू लैंड मासेस, एंड स्ट्रेट वॉज द पैसेज ऑफ वाटर जो कि दो बड़ी बड़ी ओशन बॉडीज को कनेक्ट कर रहा था. ठीक है, ओके. सो दिस वी कवर्ड. ऑल्सो आई टोल्ड यू अबाउट आइलैंड. वॉट इज एन आइलैंड? आइलैंड क्या होता है? आइलैंड इज बेसिकली पीस ऑफ लैंड विच इज सराउंडेड बाई वाटर, जो कि आप देखते हैं चारों तरफ से वाटर से सराउंडेड होता है, उसे बोला जाता है आइलैंड. ठीक है, सो एक ऐसा लैंडमास जिसके चारों तरफ वाटर है उसे हम बोलेंगे आइलैंड. व्हाट डू वी कॉल इट? वी कॉल इट आइलैंड. ठीक है, ओके. वेरी इंटरेस्टिंग थिंग टू नोट ओवर हियर इज दैट जितने भी फीचर्स यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारे के सारे फीचर्स हमारी कंट्री में आपको विजिबल है. ऑल दीज फीचर्स यू कैन सी इन आवर कंट्री. ओके, सो वेन वी विल बी स्टार्टिंग अबाउट आवर कंट्री इन डिटेल, देयर यू विल बी नोटिसिंग ऑल दीज फीचर्स. वहां पर आपको माउंटेन रेंज भी मिलेगी, यू विल फाइंड प्लैटोज ऑल्सो, यू विल फाइंड ट्रिब्यूट ट्रीज, डिस्ट्रीब्यूट ट्रीज. ठीक है, देयर यू विल फाइंड पेनिनसुला ऑल्सो, यू विल फाइंड डेल्टास, माउथ ऑफ द रिवर, प्लेन्स, स्ट्रेट आइलैंड्स. यू विल फाइंड दीज फीचर्स इन आवर कंट्री. और नाउ इन दिस चैप्टर हम एक जनरल आइडिया डेवलप कर रहे हैं, जनरल स्टडी मैटर कंटेंट देखने वाले हैं कि कौन कौन से फीचर्स हैं जो अर्थ पर हैं. क्लियर? स्पेसिफिकली कंट्री वाइज वो हम नेक्स्ट यूनिट में कवर करेंगे. सो आपने देखा इस फिगर में कि आपको कौन कौन से लैंडफॉर्म्स दिखाई देते हैं. यू विल नोटिस दैट द सर्फेस ऑफ द अर्थ इज नॉट द सेम एवरीवेयर. सो यू विल फाइंड दैट इतनी बड़ी अर्थ सरफेस है, इतना ह्यूज एरिया है, सो हर जगह आपको सेम फीचर्स नहीं मिलेंगे. इन सम पार्ट्स यू विल सी कि आपको माउंटेन्स मिल जाएंगे पर वहां रिवर्स नहीं मिलेंगी. इन सम एरियाज यू विल सी डेजर्ट्स प्रेजेंट है, कुछ एरियाज में आपको रिवर्स मिल जाएंगे, प्लेन रीजन्स मिलेंगे. सो क्योंकि अर्थ सरफेस जो है उस पे लैंडफॉर्म्स आपके अनइवनली डिस्ट्रीब्यूटेड हैं. ठीक है, सो देयर इज एन अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ दीज लैंडफॉर्म्स ओवर योर अर्थ सरफेस. एट द सेम प्लेस यू कैन नॉट फाइंड एवरी फीचर. ठीक है, सारे के सारे फीचर्स आपको एक जगह नहीं मिलेंगे. कुछ जगह आपको कुछ फीचर्स मिल गए, एट सम अदर प्लेस यू विल फाइंड सम अदर फीचर्स. सो वी सी दैट अर्थ हैज एन इंफिनाइट वेराइटी ऑफ लैंडफॉर्म. सम पार्ट ऑफ द लिथोस्फेयर मे बी रग्ड एंड सम मे बी फ्लैट. सो कुछ पार्ट लिथोस्फेयर का आप देखते हैं बहुत ज्यादा रग्ड होगा, कुछ पार्ट लिथोस्फेयर का बहुत ज्यादा फ्लैट होता है. ठीक है, लिथोस्फेयर आपको पता है क्या है? इट इज दैट रॉकी सरफेस, दैट इज हार्ड स्ट्रक्चर सरफेस, जो आपको क्रस्ट, जिसको हम क्रस्ट बोलते हैं, द फर्स्ट लेयर ऑफ आर अर्थ. ठीक है, अर्थ की तीन लेयर्स है ना, क्रस्ट, मेंटल एंड कोर. तो जो क्रस्टल सरफेस है विच इज वेरी हार्ड रॉकी स्ट्रक्चर, जहां पर सॉइल भी प्रेजेंट है, वेर यू सी ऑल द एक्टिविटीज आर टेकिंग प्लेस. ठीक है, लिथोस्फेयर आप बहुत अच्छे से पढ़ के आए हैं. द लैंड दैट इज अवेलेबल ऑन द अर्थ सर्फेस इज लिथोस्फेयर. स्टोन इसका मीनिंग होता है, लिटरल मीनिंग जो है लिथोस वर्ड का, दैट इज स्टोन. सो दैट कैन बी अ रग्ड सर्फेस ऑल्सो एंड इट कैन बी अ फ्लैट सर्फेस एज वेल. रग्ड का मीनिंग होगा इरेग्युलर, विच इज लाइक अगर हिंदी में हम बोले तो इट इज उबड़ खाबड़ जिसको बोलते हैं ना, कि बहुत ज्यादा फ्लैट नहीं है, इरेग्युलर सा है. ठीक है, अनड्यूलेटिंग है बहुत ज्यादा. एंड फ्लैट यू नो इट इज कंप्लीटली फ्लैट सिंपल. ओके, सो लिथोस्फेरिक सरफेस जो होता है उसमें भी आपको वेरिएशंस मिलेंगे. यू विल नॉट फाइंड दैट लिथोस्फेयर इज एवरीवेयर सेम. एट टाइम्स यू विल सी अगर आप माउंटेन्स पे जाएंगे तो माउंटेन्स पे आप देखेंगे कि जो माउंटेन्स का सरफेस होता है वो बहुत ज्यादा इरेग्युलर सरफेस होता है. ठीक है, बहुत ज्यादा इरेग्युलर होता है. इन द सिमिलर मैनर अगर आप कोई प्लेन्स में है, प्लेन रीजन में है, तो प्लेन रीजन जो है वहां आप देखेंगे कोई फ्लैट सरफेस मिलेगा. ओके, दीज लैंडफॉर्म्स आर अ रिजल्ट ऑफ टू प्रोसेस. तो ये आपको जितने भी लैंडफॉर्म्स अर्थ सरफेस पर दिखाई देते हैं ये सारे के सारे लैंडफॉर्म्स दो प्रोसेस की वजह से बनेंगे. कौन कौन से दो प्रोसेस हैं? द फर्स्ट इज नोन एज द इंटरनल प्रोसेस.
एंड द सेकेंड इज नोन एज द एक्सटर्नल प्रोसेस. ठीक है, सो देर आर टू प्रोसेसेस, फर्स्ट इंटरनल प्रोसेस एंड सेकेंड इज एक्सटर्नल प्रोसेस. ऑल राइट, दीज आर द टू प्रोसेसेस जिनकी वजह से हमारी अर्थ सरफेस पर जितने भी आपको लैंडफॉर्म्स विजिबल हैं, वो सारे के सारे लैंडफॉर्म्स इन ही दो प्रोसेस की वजह से बनते हैं. ठीक है, यू विल बी अमेज्ड टू नो दैट द ग्राउंड यू आर स्टैंडिंग ऑन इज स्लोली मूविंग. इट इज वेरी इंटरेस्टिंग टू नोट डाउन दैट राइट नाउ वेर एवर यू आर स्टैंडिंग, वेर एवर यू आर सिटिंग, वॉट एवर यू आर डूइंग, बट ऑन द लैंड सर्फेस, ऑन विच एवर लैंड सर्फेस यू आर, इट इज एक्चुअली मूविंग. बिकॉज आपको पता है कि आपकी अर्थ रोटेट कर रही है फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट. द अर्थ इज मूविंग फ्रॉम वेस्ट टू ईस्ट, सो दैट इज वाई अर्थ सर्फेस पर जितनी भी चीजें होंगी दे विल ऑल्सो बी रोटेटिंग विद द मूवमेंट ऑफ द अर्थ. राइट, दैट इज वाई इट इज ऑलवेज सेड दैट अर्थ जो है वो हमेशा मूवमेंट में रहती है. राइट, विद इन द अर्थ अ कंटिन्यूस मूवमेंट इज टेकिंग प्लेस. अब जो आपकी अर्थ है उस अर्थ के अंदर बहुत सारे प्रोसेसेस हो रहे हैं. ठीक है, अर्थ के अंदर आप देखते हैं जितनी भी चीजें हैं दे आर ऑल इन द लिक्विड स्टेट, मोल्टन स्टेट में है. क्यों? बिकॉज इनसाइड द अर्थ यू सी दैट टेम्परेचर्स आर वेरी वेरी हाई. देर आर एक्सट्रीम्स ऑफ टेम्परेचर इन साइड द अर्थ. इतना हाई टेम्परेचर है अर्थ के अंदर दैट यू सी एवरीथिंग इन द लिक्विड मोल्टन स्टेट. वहां पर सब आपको लिक्विड स्टेट में मिलेगा. लेकिन जब हम ऑन द सर्फेस ऑफ द अर्थ बात करते हैं, ऑन द सर्फेस इट इज नॉट लिक्विड, इट इज सॉलिड फॉर्म. ठीक है, बाहर से अर्थ जो है वो आपकी पूरी की पूरी सॉलिड फॉर्म में है. एंड इन साइड इफ यू सी आउट द स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ, देन यू विल नोटिस दैट इट इज इन द मोल्टन स्टेट, इट इज इन द लिक्विड स्टेट. जितना भी यहाँ मटीरियल है वो सारा लिक्विड स्टेट में है बिकॉज अंदर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है. ओके, सो द फर्स्ट और द इंटरनल प्रोसेस इट लीड्स टू द अपलिफ्टमेंट एंड सिंकिंग ऑफ द अर्थ सर्फेस एट सेवरल प्लेसेस. नाउ वॉट डज दिस लाइन मीन? सो इन साइड द अर्थ जितने भी प्रोसेसेस हो रहे हैं, ठीक है, इन साइड द अर्थ वॉट एवर प्रोसेसेस आर गोइंग ऑन दैट इज कॉल्ड एज इंटरनल प्रोसेस. ओके, इंटरनल मीन्स इन साइड. सो अर्थ के अंदर जितने भी प्रोसेस हो रहे हैं उन्हें हम बोलते हैं इंटरनल प्रोसेसेस. और इन इंटरनल प्रोसेस की वजह से आपके कुछ लैंडफॉर्म्स का डेवलपमेंट होता है, कुछ लैंडफॉर्म्स बन जाते हैं. ठीक है, तो वो कौन कौन से लैंडफॉर्म्स बनते हैं? या तो क्या होगा, जब इंटरनल प्रोसेस हो रहा है अर्थ के अंदर, जो भी मूवमेंट है अर्थ के अंदर, जितना भी रिएक्शंस हो रहे हैं, वॉट एवर इट इज, ओके, दैट यू विल कम टू नो एज इन यू विल बी स्टडिंग इन हायर क्लासेस. तो जितने भी अर्थ के इंटरनल प्रोसेस होते हैं उसकी वजह से आप देखते हैं या तो कुछ पार्ट ऑफ द अर्थ सरफेस अपलिफ्ट हो जाता है या फिर कुछ पार्ट ऑफ द अर्थ सरफेस सिंक हो जाएगा. ठीक है, इधर यू विल फाइंड दैट अर्थ के अंदर जितने भी इंटरनल प्रोसेसेस हैं उन इंटरनल प्रोसेसेस की वजह से कुछ लैंडफॉर्म्स आपको अर्थ पर विजिबल होंगे विच विल गेट अपलिफ्टेड. ठीक है, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर हम माउंटेन्स की बात करें तो माउंटेन्स का जो प्रोसेस है पूरा डेवलपमेंट का, वो कहीं ना कहीं अंदर से, अंदर जो इंटरनल प्रोसेस है उसकी वजह से है. ठीक है, कि मान लीजिए इंटरनल प्रोसेस की वजह से अंदर से आप भी ऐसे आप समझें कि यहाँ पर पुश लगा, इस पर्टिकुलर लैंड सरफेस पर आपने फोर्स लगाया और उस फोर्स की वजह से आपने देखा कि यहाँ पर आपके स्ट्रक्चर्स डेवलप हो गए, माउंटेन्स की फॉर्मेशन हो गई. ठीक है, ऑल राइट, तो ये क्या हुआ, अपलिफ्टमेंट हो गया. सो लैंड सरफेस का क्या हो गया, अपलिफ्टमेंट हो गया एंड यू सी ग्रेजुअली कि माउंटेन्स की फॉर्मेशन हो गई. इसी तरीके से आप भी देखेंगे दैट यू विल फाइंड सम प्लेसेस जहां पर सिंक डेवलप हो जाएंगे. सिंकिंग मीन्स कुछ डिप्रेशन डेवलप हो जाते हैं. सो इफ यू नोटिस समवेयर, अगर आपने देखे बहुत बड़े बड़े नेचुरल लेक्स हैं, तो वो नेचुरल लेक्स जो है उनकी फॉर्मेशन कैसे हुई है, बिकॉज दैट पर्टिकुलर एरिया, उस पर्टिकुलर रीजन में, उस पर्टिकुलर सरफेस में वो जो सरफेस था वो नीचे सिंक हो गया. सो अ डिप्रेशन इज फाउंड. ठीक है, वो सरफेस है वो इस तरीके से सिंक डाउन हुआ कि आपका एक डिप्रेशन क्रिएट हो गया और उस डिप्रेशन में आप देखते हैं कि लेक्स की फॉर्मेशन हो गई. ऐसे ही यू विल सी दैट माउंटेन्स बन गए. सो एट टाइम्स यू विल सी बिकॉज ऑफ द इंटरनल प्रोसेस, इस इंटरनल प्रोसेस की वजह से
दो कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं या दो रिजल्ट निकल के आ सकते हैं। पहला रिजल्ट ये होगा कि कोई सरफेस या फिर जो लैंड मास है वो अपलिफ्ट हो जाएगा। यू विल फाइंड सम पार्ट्स ऑफ द लैंड मास जो अपलिफ्ट हो जाएगा, विच विल कम अप, एंड यू विल फाइंड सम पोर्शन दैट विल सिंक डाउन, जहां पर आप देखेंगे कि डिप्रेशन क्रिएट हो जाते हैं। ठीक है, ऑल राइट, नाउ वी अंडरस्टैंड द सेकेंड प्रोसेस। अब हम आते हैं सेकेंड प्रोसेस पर। सो द सेकेंड प्रोसेस इज एक्सटर्नल प्रोसेस। एक्सटर्नल प्रोसेस मीन्स वो प्रोसेसेस जो कि आउटसाइड द अर्थ सर्फेस हो रहे हैं, ऑन द अर्थ सर्फेस हो रहे हैं। इंटरनल का मतलब तो गया इनसाइड द अर्थ, बट एक्सटर्नल प्रोसेस मीन्स ऑन द अर्थ सर्फेस जो कि अर्थ सर्फेस पर ऊपर से हो रहे हैं। ठीक है, इट इज द कंटिन्यूस वियरिंग डाउन एंड रीबिल्डिंग ऑफ द लैंड सर्फेस। तो एक्सटर्नल प्रोसेस की वजह से आप ये देखेंगे कि क्या क्या होता है, कंटिन्यूस वियरिंग डाउन, और यू कैन सी द रीबिल्डिंग ऑफ द लैंड सर्फेस। द वियरिंग अवे ऑफ द अर्थ सर्फेस इज कॉल्ड एज इरोजन। नाउ व्हाट डज दिस मीन? देखो, वियरिंग ऑफ द अर्थ सर्फेस इज कॉल्ड एज इरोजन। नेक्स्ट लाइन को रीड करें, द सर्फेस इज बीइंग लोअर्ड बाय द प्रोसेस ऑफ इरोजन एंड इट इज रीबिल्ट बाय द प्रोसेस ऑफ डिपोजिशन। नाउ यहाँ पर ही कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, ये आपको एक साथ समझ में आएंगे। हम एक डायग्राम देखेंगे और उसके थ्रू आपको मैं ये समझाऊंगी। देखो, आई एम जस्ट ड्रॉइंग द डायग्राम ओवर हियर। यू नो दैट ये आपके माउंटेन्स हैं, तो माउंटेन्स आप मानिए कि आपकी अर्थ सरफेस थी और अंदर कुछ इंटरनल प्रोसेसेस हुए, और उन इंटरनल प्रोसेसेस की वजह से आपने देखा कि एक पुश क्रिएट करा गया या एक फोर्स लगा। उस फोर्स की वजह से आपने देखा कि क्या हुआ, माउंटेन्स की फॉर्मेशन हो गई। ठीक है, उस फोर्स की वजह से क्या हुआ, माउंटेन्स की फॉर्मेशन हो गई। तो आपके लैंड सरफेस पर, आपके अर्थ सरफेस पर आपको एक अपलिफ्टमेंट दिखाई दे रहा है। दिस इज व्हाट अपलिफ्टमेंट, बिकॉज ऑफ द इंटरनल प्रोसेस ऑफ द अर्थ। इस इंटरनल प्रोसेस ऑफ द अर्थ, अर्थ के अंदर से बाहर फोर्स लगाया जा रहा है सरफेस पर, और उसकी वजह से आप देखते हैं कि माउंटेन्स का डेवलपमेंट हो गया। अब क्या हो रहा है, अब माउंटेन्स डेवलप हो गए। नाउ यू नो दैट इन माउंटेन्स पर, यहाँ पर स्नो है। ठीक है, माउंटेन्स पर आपको स्नो मिलती है। जिस यू नो जो हाई ऑल्टीट्यूड माउंटेन्स हैं, जो बहुत ही ज्यादा ग्रेट हाइट के माउंटेन्स हैं, वहां पर आपको क्या मिलेगी, स्नो। यहाँ पर क्या मिलेगी आपको, स्नो मिलेगी। ठीक है, ये भी सही बात है, यहां तक भी समझ में आ गया। अब आगे क्या होगा वो देखो। अब जब ये स्नो मेल्ट करना स्टार्ट करेगी बिकॉज ऑफ द सन्स प्रेजेंस, आपको पता है सन तो है, सन की हीट एनर्जी मिल रही है आपकी प्लैनेट को, तो जब इस सन की इनको हीट एनर्जी मिलेगी, तो इस सन की हीट एनर्जी की वजह से आप ये देखते हैं कि जो स्नो है वो मेल्ट होना स्टार्ट करेगी। जब ये मेल्ट होना स्टार्ट करेगी तो यहाँ से क्या होगा, रिवर, रिवर का ओरिजिन हो जाएगा। ठीक है, रिवर यहाँ से निकलने लगेगी, आपकी रिवर्स की फॉर्मेशन हो जाएगी। ठीक है, ये जैसे जैसे स्नो मेल्ट करेगी वैसे वैसे क्या होगा, पानी नीचे आएगा। ठीक है, सो नाउ व्हाट विल हैपन, स्नो इज मेल्टिंग, वाटर इज कमिंग डाउन, आपके रिवर्स बन गए। रिवर्स का ओरिजिन, सोर्स ऑफ ओरिजिन हो गया, दैट इज योर स्नो कवर्ड माउंटेन्स। ठीक है, सो अब आप ये देखते हैं कि ये जो माउंटेन्स हैं, इन माउंटेन्स, ये माउंटेन क्या है, ये लिथोस्फेयर है, बिकॉज दिस इज द लैंड फीचर, ये लैंड फीचर है, ये एक लिथोस्फेरिक फीचर है। ठीक है, बिकॉज ये स्टोन से बना है ना, पत्थर से ही तो बनते हैं आपके माउंटेन्स, कितना हार्ड स्ट्रक्चर होता है। तो ये माउंटेन क्या है, आपका लिथोस्फेयर है। दैट मीन्स कि ये जो सरफेस है, जब इस सरफेस पर से रिवर निकलेगी, जब माउंटेन्स पर से रिवर आ रही है नीचे, तो वो इसके सरफेस को, माउंटेन के सरफेस को इरोड करती भी आएगी। इरोड करने का मीनिंग हो गया हिंदी के अंदर, अगर हम किसी चीज को घिसते हैं, इरोजन इन हिंदी वी कैन से घिसना। ठीक है, घिसना, यू सी अंडरस्टैंड, किसी भी चीज को हम यू नो रिड्यूस डाउन करना, वी कीप ऑन जस्ट रबिंग इट अगेन अगेन, दैट मीन्स उसके ऊपर बार बार, आप ऐसे समझें कि उसके ऊपर बार बार आप रब कर रहे हैं। ठीक है, यू आर इरेजिंग इट अगेन एंड अगेन। ओके, सो इरेजिंग से आप समझ सकते हैं, व्हेन यू इरेज समथिंग अगेन एंड अगेन, तो वो सरफेस जो है वो थोड़ा सा वी कैन से यू नो मूव होने लगता है, इरोड होने लगेगा। सो इसको ऐसे समझिएगा कि रिवर ऊपर से आती है माउंटेन पर, दिस इज योर माउंटेन एंड द रिवर इज कमिंग डाउन।
तो जब रिवर बहुत तेजी से नीचे आती है, रैपिड फ्लो करती हुई आती है, तो वो इसके सरफेस को क्या कर रही है, इरोड कर रही है। और ये आपका माउंटेनियस सरफेस जो है, ये लिथोस्फेरिक सरफेस है, ये स्टोन से बना हुआ है। तो जब रिवर इसके ऊपर आएगी वेरी रैपिडली, बहुत तेजी से रिवर आती है नीचे, तो इसके सरफेस को वो क्या कर रही है, बार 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 इसके ऊपर क्या आ रहा है, वाटर आ रहा है। सो जब कंटिन्यूसली इसके सरफेस पर वाटर आएगा, तो ये जो सरफेस है ना, ये इरोड होता जाएगा, घिसता जाएगा, इट विल गेट रिड्यूस। इस पे से थोड़े थोड़े छोटे छोटे बारीक बारीक आप देखेंगे, स्मॉल स्मॉल पीसेस ऑफ स्टोन्स विल स्टार्ट कमिंग आउट। ठीक है, तो आप देखेंगे कि छोटे छोटे पत्थर वगैरह सब चीजें ना बाहर आने लगेंगी, कुछ मिट्टी भी होगी, सैंड भी होगा। सो यू नो दैट जो रिवर है, जब वो ऊपर से आती है माउंटेनियस रीजन से, जब वो नीचे फ्लो करती है, तो वो अपने साथ में बहुत सारी चीजें कैरी करेगी, बिकॉज वो इतनी लंबी जर्नी से आ रही है, इट इज फ्लोइंग फ्रॉम सो हाई, इतना टॉप से वो नीचे आएगी, तो उसके साथ में वो आप देखेंगे छोटे छोटे प्लांट्स भी लेके आएंगी, बोल्डर्स भी ले आती है, स्टोन्स, पेबल्स, यू विल फाइंड वेरी स्मॉल स्मॉल थिंग्स विच द रिवर विल बी कैरिंग विद इट। ठीक है, रिवर जो है वो अपने साथ कैरी करके लाएगी। ठीक है, हिंदी में अगर हम इसको इरोजन की बात करें, तो हिंदी में आप इसको बोलते हैं कटाव। कटाव दैट मीन्स किसी भी चीज को हम क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं। जब रिवर्स के ऊपर से बार बार आएगी ना, जब रिवर्स के ऊपर से फ्लो करेगी, वाटर माउंटेन्स पर से फ्लो करता है, तो वो उसके सरफेस को क्या है, कट करता जाता है, उसके सरफेस को वो रिड्यूस करता जाएगा, इरोड करता जाएगा। ठीक है, एंड यू विल सी दैट द रिवर विल बी कैरिंग विद इट द स्मॉल स्मॉल पेबल्स, यू नो स्टोन्स, अपने साथ में वो कुछ सैंड, सिल्ट वगैरह भी कैरी करेगी। ठीक है, तो रिवर जो है वो अपने साथ में इतना सारा मटेरियल कैरी करके लेके आएगी। अब क्या होता है, जब रिवर ऊपर से आ रही होती है, तो वो बहुत ही ज्यादा एक्टिव होती है, यंग होती है, यूथफुल स्टेज में होती है। ठीक है, वहां से तो वो बहुत तेजी से रैपिडली नीचे आएगी, लेकिन जैसे जैसे माउंटेनियस रीजन्स खत्म होते जाते हैं, माउंटेन का स्लोप डाउन होता जाता है, ठीक है, तो आप देखेंगे कि ये जो रिवर है उसकी स्पीड कम हो जाएगी। ठीक है, और इस रिवर की क्या होती है, स्पीड कम हो जाती है। अब जब रिवर की स्पीड कम हो जाएगी, तो वो अपने साथ में जितनी भी यहाँ पर चीजें लेकर के आ रही थी, यहाँ पर वो स्टोन्स ला रही है, पेबल्स ला रही है, या कुछ भी बड़े बड़े पत्थर वगैरह लेके आई है, साथ में सैंड लाई है, बिकॉज यहाँ मिट्टी भी तो होती है, तो मिट्टी, सिल्ट, सैंड, वॉट एवर इट हैज ब्रॉट, वो सारे के सारे ला रिवर ला करके और यहाँ पर धीरे धीरे डिपॉजिट करने लग जाएगी। डिपॉजिट करने का मीनिंग हो गया कि वो यहाँ पर इनको जमाती जाएगी, क्योंकि अब क्या है, ये एक फ्लैट सरफेस है। ठीक है, यहाँ पर देखो एक डिप्रेशन आपको दिख रहा है, सो दिस इज व्हाट, दिस इज अ सिंक, और ये सिंक डेवलप हुआ है। अब रिवर आएगी और यहाँ पर रिवर जो है अपने साथ में जितनी भी चीजें लेके आई है, तो सारी की सारी चीजें वो यहाँ पर डिपॉजिट करती जाएंगी। ठीक है, तो ये क्या हो गया, आपका डिपॉजिशन का प्रोसेस हो गया। सो दिस इज द प्रोसेस ऑफ डिपॉजिशन, इसको क्या बोला जाएगा, डिपॉजिशन, दिस विल बी कॉल्ड एज डिपॉजिशन एंड इट विल बी कॉल्ड एज इरोशन। सो यहाँ पर जो काम हो रहा है वो इरोशन कहलाएगा, और यहाँ पर जो रिवर वर्क कर रही है उसे डिपोजिशन बोला जाएगा। सो ये जो वर्क है, ये पूरा का पूरा एक रिवर का काम होता है। जब रिवर ऊपर से आती है माउंटेन से, वो एक स्नो कवर्ड माउंटेन से ओरिजिन करती है, बिकॉज स्नो मेल्ट होना स्टार्ट करेगी। सो एज द रिवर इज कमिंग डाउन, इट विल इरोड द सरफेस ऑफ द माउंटेन्स, वो माउंटेन्स के सरफेस को क्या करेगी, इरोड करेगी, इरोड करती जाएगी। तो यहाँ से जितनी भी मिट्टी है, यहाँ पर जितने भी छोटे छोटे पत्थर वगैरह होंगे, क्योंकि द कोर्स ऑफ द रिवर इज वेरी लॉन्ग, रिवर्स शॉर्ट नहीं होती है ना, उनकी जर्नी बहुत लंबी होती है, रिवर्स आर वेरी वेरी लॉन्ग, कितने स्टेट्स में से फ्लो करते हुए आते हैं, कितने सारे रीजन्स में से फ्लो करती है। सो जहां से भी वो क्रॉस कर रही है, अपने साथ में थोड़े थोड़े सैंड, सिल्ट, क्ले, उनके रास्ते में जो भी चीजें आ रही है उसको वो अपने साथ में आगे लेके चलती जाती है, और अल्टीमेटली एक जगह पर जाकर के जहां पर भी वो एक सिंक मिलेगा, एक डिप्रेशन मिलेगा, वहां पर ये सारा का सारा मटेरियल डिपॉजिट कर देती है। तो उस प्रोसेस को बोला जाता है प्रोसेस ऑफ डिपॉजिशन। ठीक है, ओके, अब इस प्रोसेस ऑफ डिपॉजिशन को बोला गया रीबिल्ट। ठीक है, इसको क्या बोला गया, रीबिल्ट बोला गया। अब इसको रीबिल्ट क्यों बोला गया, तो आप इसको ऐसे समझें कि देखो ये जो सिंक है, ये जो यहाँ पर एक डिप्रेशन डेवलप हुआ,
ये जो डिप्रेशन है ये किस प्रोसेस की वजह से डेवलप हुआ होगा? इंटरनल प्रोसेस की वजह से, ठीक है. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर जो भी इंटरनल यहाँ पर आपके प्लेट, ये जो आपका डिप्रेशन है ये इंटरनल प्रोसेस की वजह से डेवलप हुआ होगा, बिकॉज हम ऊपर पढ़ के आए हैं दैट इंटरनल प्रोसेस की वजह से दो रिजल्ट होते हैं. एक पहला रिजल्ट होता है अपलिफ्टमेंट, से फॉर एग्जाम्पल कि आपके माउंटेन्स का अपलिफ्टमेंट हो गया, ठीक है, इंटरनल प्रोसेस की वजह से. दूसरा होगा आपका डिप्रेशन या सिंक क्रिएट होना. तो ये देखो ये एक सिंक है, ठीक है, दिस वॉज द पार्ट, ये आपका लैंड का पार्ट था पूरा का पूरा, और ये नीचे धस गया या फिर आप कहो ये सिंक हो गया, ठीक है, एक डिप्रेशन क्रिएट हो गया और वो जो लैंड सरफेस था वो ऐसा हो गया. अब क्या होता है जब रिवर इसके अंदर यहाँ पर मटेरियल लेकर के आ रही है और रिवर इस पूरे डिप्रेशन में मटेरियल्स को डिपॉजिट करेगी, तो इतने लंबे प्रोसेस से आप ही देखते हैं कि यहाँ पर इतना सारा मटेरियल डिपॉजिट होता जाता है सिंस मिलियंस ऑफ ईयर्स, ये पूरा का पूरा वापस से लेवल्ड हो जाएगा. दिस विल अगेन बिकम लेवल्ड, सो दैट इज व्हाट रीबिल्डिंग, ये वापस से रीबिल्ड हो गया. एक सिंक डेवलप हुआ बिकॉज ऑफ द इंटरनल प्रोसेस, लेकिन एक्सटर्नल प्रोसेस की वजह से रिवर, क्योंकि यहाँ पर बार बार अपना मटेरियल लेकर के आती है और इस मटेरियल को लाने की वजह से आप ये देखेंगे कि डिप्रेशन क्या है, भरता जाता है और ये वापस से फ्लैट हो जाएगा, ठीक है. सो दिस डिप्रेशन विल एक्चुअली गेट कंप्लीटली फिल्ड अप एंड यू विल फाइंड कि ये जो सरफेस है ये पूरा का पूरा सरफेस एकदम वापस से लेवल्ड हो जाएगा. सो ये क्या हो गया, आपका रीबिल्डिंग हो गया. दिस इज कॉल्ड एज द रीबिल्डिंग, ओके. सो दिस इज व्हाट, दैट इज योर रीबिल्ड. दैट इज वाई एक एक लाइन को समझना बहुत जरूरी है. सो प्लीज बी केयरफुल व्हाइल लिसनिंग टू मी व्हाट आई एम टेलिंग यू. इन डायग्राम्स को आप बनाते जाएं साथ साथ, सो दैट इनसे आपको समझ में आ जाएगा. दीज टू प्रोसेसेस आर कैरीड आउट बाय द रनिंग वाटर. तो ये जो दो प्रोसेस हमने पढ़े, इरोजन एंड डिपोजिशन, ये दोनों के दोनों प्रोसेसेस आपके एक रनिंग वाटर, द वाटर विच इज इन फ्लो, वो कैरी करता है, ठीक है, बिकॉज जो बहता हुआ पानी होगा ना वही ये प्रोसेस कर पाएगा. दीज टू प्रोसेस आर कैरीड आउट बाय रनिंग वाटर, आइस एंड विंड, ओके, बिकॉज ये सारे क्या है, एक्सटर्नल प्रोसेसेस हैं. तो एक्सटर्नल प्रोसेस में आपका रनिंग वाटर आ गया, ऑल्सो आइस. आइस कैसे, क्योंकि माउंटेन्स पर आप देखते हैं स्नो बिल्कुल कवर्ड है, माउंटेन्स को स्नो ने कवर कर रखा है, तो वाटर की वजह से भी आप ये देखते हैं कि लैंड इरोड होता जाता है. एंड ऑल्सो बाय द प्रोसेस ऑफ विंड, ऑल्सो विंड इरोजन भी होता है. जो आपके लैंड फॉर्म्स होते हैं, जो आपके फीचर्स हैं, फिजिकल फीचर्स, नेचुरल फीचर्स, दे गेट इरोडेड बाय विंड ऑल्सो. अ वेरी यू नो लाइवेबल एग्जाम्पल आई टेल यू, अगर आपने नोटिस करा हो कभी, वेन इट इज रेनी सीजन, जब बारिश का मौसम आता है, जब आपके रेनी सीजन होता है, इट इज ऑफन यू नो सीन दैट रोड्स जो आपकी होती हैं उन रोड्स में डिप्रेशन डेवलप हो जाते हैं, ठीक है. वो जो रोड्स होती हैं वो रोड्स बहुत ज्यादा खराब हो जाती हैं बारिश के टाइम में, ऐसा क्यों होता है? तो अगर आपने अभी इन प्रोसेस को ध्यान से समझा है तो आप इस प्रोसेस से उसको रिलेट कर सकते हैं, ठीक है. से फॉर एग्जाम्पल आपकी ये रोड है और ये रोड बहुत अच्छी, अभी बिल्कुल नई रोड बनी, लेकिन आप ये देखते हैं कि रेनी सीजन आ गया है और रेनी सीजन की वजह से यहाँ पर क्या है, बारिश होने लगी है. अब क्योंकि इस यहाँ पर बारिश हो रही है तो ये जो रोड है ये धीरे धीरे आप देखते हैं इरोड होने लगती है, एंड यू विल फाइंड डिप्रेशंस, आपको बीच बीच में ऐसे गड्ढे मिलेंगे फिर रोड में. देखा है फिर आपने रोड्स कितनी ज्यादा इरेग्युलर हो जाती हैं, स्टोन्स निकल जाते हैं रोड्स पर से, इतना ज्यादा रोड्स डिस्ट्रॉय हो जाती है ड्यू टू द वॉटर. सो वॉटर जो है एक बहुत ही एक्टिव एजेंट होता है जो कि आपके लैंड फॉर्म्स को, सरफेस को इरोड कर सकता है, इतनी उसमें ताकत है. इट हैज सच एनर्जी, इट हैज सच वी कैन से सो पावरफुल वॉटर एजेंट इज दैट वो इस पूरे यू नो सरफेस को इरोड कर सकता है. तो आप देखते हैं कि इस तरीके से ना रोड्स पर डिप्रेशन बन जाते हैं और रोड्स जो होती है ना वो बहुत ज्यादा ऐसे हो जाएंगी एंड इट बिकम्स डिफिकल्ट टू इवन ड्राइव, बिकॉज ये पूरी रोड जो है बारिश के मौसम में खराब हो जाती है. अगर आपने कभी नोटिस करा हो, और नहीं किया है तो प्लीज डू नोटिस इट ड्यूरिंग द रेनी सीजन, ड्यूरिंग द रेनी सीजन आप प्लीज उसको नोटिस करें.
इट हैपेंस। और ये बहुत ही एक लाइव एग्जाम्पल है जिसको आप देख सकते हैं और रिलेट कर सकते हैं विद द एक्सटर्नल प्रोसेस, बिकॉज ये एक्सटर्नल प्रोसेस का रिजल्ट है। ब्रॉडली वी कैन ग्रुप डिफरेंट लैंड फॉर्म्स डिपेंडिंग ऑन एलिवेशन एंड स्लोप एज माउंटेन्स, प्लेटोज एंड प्लेन्स। सो अलग अलग लैंड फॉर्म्स जो होते हैं उनकी हाइट भी डिफर करती है। तो ऑन द बेसिस ऑफ कि उनकी हाइट कितनी है, स्लोप कैसा है, कोई आप देखेंगे बहुत ही ज्यादा स्टीप स्लोप के होंगे, कोई यू विल फाइंड स्लोप बहुत जेंटल होगा, ठीक है। सो इट डिपेंड्स ऑन द स्लोप, इट डिपेंड्स ऑन द एलिवेशन, एंड अकॉर्डिंगली हम लैंड फॉर्म्स को क्लासीफाई कर सकते हैं एज माउंटेन्स, प्लेटोज एंड प्लेन्स। ऑल राइट, सो आई हैव एक्सप्लेन यू इन वेरी डिटेल्ड। मैंने आपको इंट्रोडक्शन जो है इस चैप्टर का वो हमने काफी डिटेल में समझा है। एंड विद दिस आई थिंक नाउ यू आर क्लियर दैट ये जो हम लैंड फॉर्म्स की स्टडी कर रहे हैं, ये लैंड फॉर्म्स की फॉर्मेशन जो है वो आपके दो प्रोसेस की वजह से होती है। एक आपके होते हैं इंटरनल प्रोसेस और एक होते हैं आपके एक्सटर्नल प्रोसेस। इंटरनल प्रोसेस की वजह से आप ये देखते हैं कि कई बार अपलिफ्टमेंट भी हो जाता है, ठीक है। यू विल फाइंड द अपलिफ्टमेंट एंड एट टाइम्स यू विल सी कि इंटरनल प्रोसेस की वजह से कई बार सिंकिंग भी हो जाती है। दैट मीन्स कई बार आप देखेंगे ऐसे डिप्रेशन भी क्रिएट हो जाएंगे। एक्सटर्नल प्रोसेस के अंदर हमने पढ़ा आपका इरोजन, हमने इरोजन के बारे में स्टडी करा। देन हमने एक्सटर्नल प्रोसेस में आपके डिपोजिशंस के बारे में स्टडी करा कि किस तरीके से रिवर जो है वो इसे इरोड करेगी, माउंटेन्स को, किसी भी लैंड सरफेस को रिवर इरोड कर सकती है, ठीक है। इट इज नॉट कंपल्सरी कि वो माउंटेन को इरोड करेगी, जहां से भी वो निकलेगी रिवर्स वो उस पर्टिकुलर रीजन को इरोड करती जाती है। देन हमने डिपोजिशन का प्रोसेस भी देखा, ठीक है। सो आई होप दैट दिस इज क्लियर टू यू।